इस लड़की की छोटा भाई मार्केट से कुछ मछलियों को खरीद लेकर आ जाता है, लेकिन इस मछली को रखने के लिए कोई भी जगह नहीं होता है। जिसके बाद यह लड़की गार्डन में जाकर एक गड्ढे को खोद लेती है और उसके ऊपर ब्लैक प्लास्टिक को डालकर छोटे बड़े पत्थर को डालने लगती है। अब यह लड़की अपनी कड़ी मेहनत से 7 घंटा काम करने के बाद जो बनाया वो देखने के बाद आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। लेकिन वो देखने से पहले इंस्टाग्राम बनाने वाली लड़कियों के लिए तो लाइक करके चले जाते हो, लेकिन आज उस बेचारे बाप के लिए सिर्फ एक लाइक और एक फॉलो नहीं कर सकते, जो बिना किसी अहंकार के आपके पेट भरते हैं। और कृपया पत्थर दिल वाले वीडियो से दूर रहे, साथ अपने भोले बाप के लिए इस इमोजी को सेंड कर दें।